क्लास। ओके तुसी कहानी सुनी होनी बहुत सारी चंगा लगता है कहानी सुननी है घरे तो सुना रहेगा तो मम्मा तुहाडे पापा तुहाडे दादी कहानी सुनांदे जां बुक्स विच पढ़ते होवोगे किहड़ियां किहड़ियां कहानियां बुढ़िया दसोगे कोई पोइम कविता दसो है कोई यार कोई पोइम पढ़ी होगी कोई कविता पढ़ी करे कोई भी एनी पोइम एनी कविता मछली देखिए देखिए ना मछली का रिलेटेड कोई पोइम याद है किसी ने सुनी होगी मछली जल्दी रानी है जीवन उसका पानी है हाथ लगाओ डर जाएगी बाहर निकालो मर जाएगी जी आप मछली के पॉइंट हमने पढ़ी है मछली के पॉइंट के ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮਹੱਤਤਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਹੱਥ ਲਗਾਓ ਡਰ ਜਾਏਗੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲੋ ਮਰ ਜਾਏਗੀ ਮਛਲੀ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਪਾਣੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਛਲੀ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਮਛਲੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਾਧਨਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਦੱਸਿਆ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਾਧਨ ਨੇ ਮੁੱਖ ਡਰਨਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ ਸਾਰਾ ਕਰੈਕਟ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਯੈਸ ਪਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਦਾ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਝੀਲਾਂ ਸਮੁੰਦਰ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਪਹਿਲੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਨਦੀਆਂ ਝੀਲਾਂ ਸਮੁੰਦਰ ਹਾਂਜੀ ਹੋਰ ਵੀ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਦੀਆਂ ਝੀਲਾਂ ਸਮੁੰਦਰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੋਮੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਮਿਆਂ 'ਚ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਪਾਣੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿੰਦਾ ਜਾਂ ਪਾਣੀ ਕਦੇ ਹੋਰ ਰੂਪ ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਪਾਣੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਦੀਆਂ 'ਚ ਝਰਨਿਆਂ 'ਚ ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਕਦੇ ਫ੍ਰਿਜ 'ਚ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਪਾਣੀ ਹੁੰਦਾ ਫ੍ਰਿਜ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਗਰਮੀਆਂ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾਏ ਗਰਮੀਆਂ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੀ ਦਿਲ ਕਰ ਹੁੰਦਾ ਪੀਣ ਨੂੰ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ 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 ਦੇ ਨਾਲ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬਣਦਾ ਬਰਫ਼ ਨਾਲ ਬਰਫ਼ ਨਾਲ ਬਣਦਾ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਪਾਣੀ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਬਰਫ਼ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਦਾ ਰੂਪ ਹੁੰਦਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਪਾਣੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨੋਰਮਲ ਵਾਟਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਬਰਫ ਦਾ ਰੂਪ ਹੋਰ ਕੋਈ ਤੀਸਰਾ ਰੂਪ ਪਾਣੀ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਬੱਚਾ ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਸਰਦੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਪੀਣੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ ਚਾਹ ਜਦੋਂ ਮੰਮਾ ਚਾਹ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਘਰੇ ਚਾਹ ਬਣਾਉਂਦੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣਾ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਆਉਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣੀ ਦੱਸੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਾਹ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆਪਾਂ ਪਾਣੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਪਾਣੀ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਖੰਡ ਪੱਤੀ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਸਟੋਵ ਤੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਗੈਸ ਤੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਗਰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਗਰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ ਪਾਣੀ ਚੋਂ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਭਾਫ਼ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਬਰਫ਼ ਭਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਰੂਪ ਪਾਣੀ ਬਰਫ਼ ਭਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਦਾ ਥੱਲੇ ਹੋਣਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਉੱਪਰ ਜਾਣਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਫਿਰ ਭਾਫ਼ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਫਿਰ ਨੀਚੇ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਣਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਤੂੰ ਦੱਸੇਗਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਰੂਪਸ ਵਿੱਚ ਬਦਲਣਾ ਅਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪਾਣੀ ਲਿਆਉਣਾ ਅਸੀਂ ਕੀ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਜਲ ਚੱਕਰ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਮੁੱਖ ਵਿਸ਼ਾ ਕੀ ਹੈ ਜਲ ਅਤੇ ਜਲ ਚੱਕਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚੋ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਪਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਸਮੁੰਦਰ ਝੀਲਾਂ ਨਦੀਆਂ ਨਾਲਿਆਂ
ਜਾਂ ਈਵਨ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੀ ਟੈਂਕੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਪਾਣੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਪਾਣੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਕੁਦਰਤੀ ਸੋਮੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਆਪ ਬਣਾਏ ਸੋਮੇ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਖੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਕੱਢਾਂਗੇ, ਖੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ, ਖੂਹ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਨੇ? ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਬਣਾਏ ਨੇ। ਨਦੀਆਂ, ਨਾਲੇ, ਝੀਲਾਂ, ਸਮੁੰਦਰ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੀ ਨੇ? ਕੁਦਰਤੀ ਸੋਮੇ। ਪਾਣੀ ਦੇ ਕੁਝ ਪਾਣੀ ਦੇ ਸੋਮੇ ਮਨੁੱਖ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਮਨੁੱਖ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਏ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਇਹ ਦੱਸੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪੂਰੀ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਧਰਤੀ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਤੀਸ਼ਤ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਹੈ? ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਾ, ਪਾਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਜਗ੍ਹਾ ਥਲ ਰੂਪ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਲ ਰੂਪ। ਪਾਣੀ ਦੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਤੀਸ਼ਤ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਤੀਸ਼ਤ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥਲ ਹੈ? ਟ੍ਰਾਈ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਬਟ ਕੋਈ ਆਈਡੀਆ? ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਡਰਨਾ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਵੀ ਆਈਡੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ? ਸੈਂਤੀ ਨਹੀਂ, ਟ੍ਰਾਈ ਕਰਕੇ ਦੇ, ਇੱਕ ਅੱਖਰ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੈਂਤੀ ਆ ਨਾ ਬੱਚੇ ਬੋਲਿਆ, 3-7 ਦੱਸਿਆ ਆਈਡੀਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਚ ਇੱਕ ਅੱਖਰ ਸਹੀ ਹੈ, ਸਹੀ ਕਿਹੜਾ? ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ, ਧਰਤੀ ਦੇ 71% ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਜਾਂ ਜਲ ਰੂਪ ਹੈ, ਧਰਤੀ ਦੇ 29% ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੀਲਾ ਕਲਰ, ਨੀਲਾ ਰੰਗ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦਾ, ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਅਸੀਂ ਨੋਰਮਲੀ ਦੇਖਦੇ ਨੀਲਾ ਹੁੰਦਾ। ਦੂਸਰਾ ਕੀ ਹੈ? ਥਲ ਰੂਪ। ਸਾਡੇ 71% ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਹੈ? ਪਾਣੀ ਹੈ। ਤੇ 29% ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਹੈ? ਥਲ ਰੂਪ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ? ਪਾਣੀ, ਪਾਣੀ ਜਾਂ ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ ਫਾਰਮ, ਵੱਡੇ ਸਾਰੇ ਸਮੁੰਦਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੋਰਸ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਪਹਾੜਾਂ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਨੀਚੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ? ਝੀਲਾਂ। ਇਸ ਦੇ ਲਾਗੇ ਝੀਲਾਂ ਜਾਂ ਬਰਫ਼, ਜਿਹੜੀ ਬਰਫ਼ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬਰਫ਼ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਰਫ਼ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਪਿਘਲ ਕੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਪਾਣੀ ਦਾ ਫਾਰਮ ਲੈ ਕੇ ਨੀਚੇ ਆ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਫਾਰਮ ਕੀ ਹੈ? ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕੁਦਰਤੀ ਸੋਮੇ ਹੋ ਗਏ, ਕੁਛ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨੁੱਖ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਸੋਮੇ ਹੋ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਸੋਮੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪਰਿਵਰਤਨ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਦੇ ਪਾਣੀ ਉੱਪਰ, ਕਦੇ ਪਾਣੀ ਨੀਚੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਜਲ ਚੱਕਰ। ਹੁਣ ਜਲ ਚੱਕਰ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਕੁਛ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸਟੈਪਸ ਨੇ, ਪਹਿਲਾ ਪੜਾਅ, ਦੂਸਰਾ ਪੜਾਅ, ਤੀਸਰਾ ਪੜਾਅ, ਚੌਥਾ ਪੜਾਅ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਪੜਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪੜਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦੱਸੋ ਵੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਰਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਦਰਤੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦਾ ਸੋਮਾ ਕਿਹੜਾ? ਕੁਦਰਤੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਲਾਈਟ ਚਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋ ਗਈ? ਬਿਜਲੀ ਥਰੂ ਚਲਾ ਲਈ ਲਾਈਟ। ਇੱਕ ਕੁਦਰਤੀ ਸੋਮਾ ਕੀ ਹੈ? ਲਾਈਟ। ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਲਾਈਟ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕੁਦਰਤੀ ਸੋਮਾ ਕੀ ਹੈ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਸੂਰਜ। ਸੂਰਜ ਇੱਕ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਲਾਈਟ, ਲਾਈਟ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਦੇ ਰਿਹਾ? ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਦੂਸਰਾ ਹੋਰ ਕੀ ਦੇ ਰਿਹਾ? ਸੂਰਜ, ਗਰਮੀ ਜਾਂ ਹੀਟ। ਸੂਰਜ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਰਮੀ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੋਰਸ ਕੀ ਹੈ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਰਮੀ ਜਾਂ ਹੀਟ ਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਘਰੇ ਚਾਹ ਬਣਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਘਰੇ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨੂੰ ਸਟੋਵ ਜਾਂ ਗੈਸ ਤੇ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖਣ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦਾ, ਪਾਣੀ ਗਰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਪਾਣੀ ਗਰਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲੀ? ਹੀਟ ਜਾਂ ਗਰਮੀ। ਪਾਣੀ ਤਰਲ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਭਾਫ਼ ਰੂਪ 'ਚ ਕਦੋਂ ਬਦਲਦਾ? ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਗਰਮ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਦੱਸੋ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਘਰੇ ਕੱਪੜੇ, ਸਾਰੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਣੇ ਆਪਾਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਸੁੱਕਣੇ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕੱਪੜੇ, ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਧੁੱਪ ਨਾਲ। ਧੁੱਪ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਜੋ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਕਿੱਥੇ ਚਲੇ ਗਿਆ ਪਾਣੀ? ਉਹ ਸੁੱਕ ਤਾਂ ਗਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਚਲੇ ਗਿਆ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਭਾਫ਼ ਬਣ ਕੇ ਜਾਂ ਉਹ ਕਿੱਥੇ? ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੁੱਪ ਨਾਲ ਚਲੇ ਗਿਆ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਗਰਮੀ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਫ੍ਰਿਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਰਫ਼ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਰੱਖ ਦਈਏ,
बाहर का वातावरण गर्म होएगा, फ्रिज के अंदर का वातावरण की सी ठंडा, हौली हौली बर्फ की हो जाएगी पिघल जाएगी। की होया बर्फ ने, बर्फ तो की बन गया जिन्हों से की बोल दें तरल रूप, साइंस पढ़ रहे हैं असि तरल ठोस, बर्फ की है ठोस रूप, तर पानी की है तरल रूप। जो पानी में गर्म किया चाह बनाने वास्ते या किसी होर काम वास्ते पानी की हो गया, ये भी लिख रहे कर रहे हैं आप। पहला बहुत वधिया क्वेश्चन का आंसर दिता कि गर्मी नाल की हो रही है, भाप बन के बाहर आ रही है, ये भी की है गर्मी असी बिजली द्वारा पैदा कर ली है, बिजली द्वारा भी की हो रहा गर्म होकर पानी, पानी पहला गर्म होया गर्म होके की हो रहा भाप जागत रही है आसमान वल जा रही है। जड़ी भाप आसमान वल जा रही है कितने जाएगी, वातावरण जाएगी, वेरी गुड। वातावरण जाके भाप का की जी भाप नीचे पानी गर्म होके उपर जा रहे हैं, ठीक उस तरह आप दसिया सब तो बड़ा गर्मी का सोर्स कि सोमा कि सन या सूरज, ते सब तो बड़ा पानी का सोमा कि सब तो बड़ा गर्मी का सोमा तुसी की दसिया सूरज, सब तो बड़ा पानी का सोमा कि आप हमने देखे फोटोग्राफ्स, सब तो बड़ा पानी का सोमा कि वेरी गुड समुंदर। हुण बच्चों की हुंदा तुसी दसिया गर्मी का सब तो बड़ा सोमा की है सूरज, ते पानी का सब तो बड़ा सोमा की है समुंदर। जो सब तो बड़ा सोमा गर्मी का सन दिया किरण समुंदर के उपर पैंदियां ने, इस समुंदर का पानी जान यदि हेल्प में देख सकते हैं, एक ही देख रहे हैं समुंदर है बड़ा वड्डा, एक ही नजर आ रहा सूरज, सूरज दी किरण पैण नाल जिहड़ा समुंदरां दा पानी है, समुंदरां दा पानी भाप दे रूप दे विच, जिवें तुसीं पहलां दस्सिया सी कपड़िआं दे विचों पानी गर्मी नाल कपड़े की हो गए सी सुक गए सी, उहनां दा पानी कित्थे चले गिआ सी वातावरण दे विच, ठीक उसे तरह जदों सब तो वड्डा गर्मी दा सोमा सूरज समुंदरां दे पानी ते पैंदा तां समुंदरां दे पानी दे विचों जिहड़ा पानी भाप बणी उपर उठ के शुरू उठना शुरू हो जांदा, उस प्रक्रिया नूं असीं की आखदे हां बाष्पीकरण। लिखो बच्चे अपने कॉपियां से नोट करो, भाप पानी का भाप रूप विच उपर उठना वाष्पीकरण अथवा है। जो वाष्पीकरण है बच्चे एक तो समुद्र हो रहा, पानी कितने भी होएगा समुद्र, असं तो कह रहे हैं क्योंकि समुद्र की है बहुत बड़ा सोमा, उस तो बिना कितने भी थोड़े घर की छत के उपर भी पानी पिया है, वह भी गर्मी का की होगा थोड़े दिन बाद गर्मी ना वो पानी सुक जाएगा, वह भी भाप बन के उपर उठ जाएगा, ठीक इस तरह। एक चीज होर जी बड़ी वधिया, जिन्हें भी अपने प्लांट्स लगे हुए हैं, जिन्हें भी अपने पेड़ पौधे, जिन्हें भी अपने दरख्त लगे हुए हैं, उन्होंने भी वाष्पीकरण के फॉर्म के पानी उपर, क्योंकि जोड़ा पौधा पौधे में जीवन वास्ते दो चीज़ों की लड़ है, एक सूरज की रोशनी से गर्मी, तो दूसरी थल्ले धरती के पानी, दोनों चीजा लेके बना रहे ना, जिवें असीं अपना भोजन बनाने हैं पौधे अपना भोजन धरती के पानी ते सन के लाइट लैके तैयार कर रहे हैं, जिहड़ा पानी धरती के नीचों पौद्या च गया हुंदा वह सूरज की गर्मी ना पत्तियां के थ्रू उपर भी उठता, इस करके वाष्पीकरण खुले पानी के भी हुंदा, उस तो बिना दरख्तों जिनी भी साडे कोल वैजीटेशन हुंदी है, जिन्ने भी साडे कोल प्लांट्स हुंदे ने, उन्हां दे विचों भी की हुंदा पानी भाप के रूप के उपर, जिहड़ा सानूं सामने नहीं दिसदा बट वाष्पीकरण के भी शामिल हुंदा, तुहाडे लैवल दे उत्ते वाष्पीकरण ही हुंदा, ठीक है। वाष्पीकरण का भाव की है, पानी का भाप रूपी उपर उठना वातावरण जाना की अपना है वाष्पीकरण। हमने दसो जब अं देख रहे थे पानी जा रहा उपर, पानी जा रहा
पानी का भाप के रूप में उपर उठ रहा, उपर उठ के की होगा जो उपर जाएगा पानी, इन्ना पानी उपर चले गया। जब तुम कहने जो घर जो कपड़े सुकने पाए थे वो भी पानी उपर चले गया, पानी कितने पहुंच जाता? भाप के रूप चलेगा बच्चे। भाप हल्की होंगी है पानी नालों, इस करके भाप उपर वाली होंगी, जी हल्की चीज होंगी है ठीक है, जी भाप है भाप उपर चलेगी, उपर जाके की होगा। अच्छा सौखा एक क्वेश्चन और दसो भी जब गर्मिया होंगे ने, गर्मिया लोग कितने घूम जाते हैं? सौखा पहले हो सौखा बना दी शिमला, शिमला ही क्यों जाते हैं? वेरी गुड, शिमला साढ़े पंजाब नो ज मैदानी खेतर ना उच्चा होंगे, जो जो असं उचाई वालों बढ़ते जाने तापमान ठंडा होंगे जाता, वेरी गुड, तापमान की हो रहा ठंडा हो रहा। शिमला साढ़े मैदानी खेतर ना उपर वाल है, इस करके शिमले का तापमान की है साढ़े मैदानी खेतर ना घट है ठंडा। हूँ जो पानी साढ़ा जरा भाप बन के गया उपर उठी जा रहा, उपर जाई जा रहा, हम उपर जाके की होगा पानी उपर, मौसम ठंडा। जो तुम एक देखते हो मौसम के वातावरण च ठंड का है, उपर जो अभी हाइट पर जाते जावे जिन्ना उचाई पर जाते जावे उन्ना तापमान घटता जाएगा। तुम बिल्कुल सही दसिया, वातावरण के होर की होंगे, वातावरण है उपर अपने आप उपर देखते हैं, आसमान है, आसमान धूड़ मिट्टी कण वह भी घूमते होंगे। जो पानी भाप रूपी भाप के रूप से उपर चले जाता, उपर ठंडा हो गया, उपर वातावरण की होया ठंडा, जो असं गर्म पानी को फ्रिज रख दें की हो जाती है बर्फ जमनी शुरू हो जाती है। नॉर्मल से टैप का वाटर बर्फ फ्रिजर के रखता की होया हौली हौली पानी का रूप बदल लग गया। हम जो थल्ले गर्म होया पानी उपर जा रहा वातावरण से उपर जाके पानी फिर की होगा, उत्थे मौजूद धूड़ मिट्टी के जो कण ने उन्होंने की होना शुरू हो जाएगा इकट्ठा, जिस तरह पानी नीचे हो गया सी उपर जाके की हो गया पानी ने की होना शुरू करता इकट्ठा शुरू होने करता। उस है रूम एदा कोई चीज देख लेंगे आसमान च, वेरी गुड बदल। कहा पानी उपर चले गया, उपर जाके तापमान ठंडा, उत्थे मौजूद मिट्टी के धूड़ कण ने वो मिक्स हो गए सारे, मिक्स होना की हो गया उत्थे जाके बदलों का रूप धारण कर लिया। की हो गया उपर जिन्हें भी भाप धूड़ के कण ने वो सारे इकट्ठे होकर की बना ले बदल बनाने शुरू कर दें। देखो अपने कॉपियां से इस बदल बनन की प्रक्रिया नूं संगणन प्रक्रिया कहा जाता है। बदल बनन की प्रक्रिया नूं संगणन प्रक्रिया कहा जा, संगणन हुंदा कि जिहदा कट होना कट्ठे हो जाना। उपर की होया धूड़ मिट्टी के कण अते पानी उपर ठंडा होकर की हो गया कट्ठा हो गया, की फॉर्म लै ली उन्हें बदलों की। हुण बदल बन गए इस तरह के, बदल बनने तो बाद की होगा मीह पैंदा। जो उपर जाके बदल अपने जो पहला एक छोटा जिहा बदल बन गया उस टाइम मीह पै जाएगा, फिर की होंगे बदल इकट्ठे हो जाते हैं, एक तो ज्यादा बदल हो गए, नीचे पानी जाई जा रहा थोड़ा जहा वाष्पीकरण हो गया कुछ नहीं होया, थोड़े दिन थल्ले पानी उपर जाता रहा भाप बन के, जिम्मे तुम कहते थोड़े कपड़े सुके से कि पानी गया बहुत थोड़ा जहा, उन्ने थोड़े ना तो नहीं पेगा। जो वाष्पीकरण बहुत ज्यादा हो जाता लगातार वाष्पीकरण हों रहा, फिर हौली हौली की हो रहा यह बदल कि ने पानी भरते जा रहे, आप बदलों को देख रहे हैं हौली हौली की हो गया यह लगातार वाष्पीकरण हों, हौली हौली की हो गया बदलों के जो पानी समाउन की समर्था खत्म हो जाती है बदल पूरे पानी में भर गए ने। हुण की होगा ये कितना गिलास है? अद्धा गिलास है ना, कुछ नहीं होया। हुण की हो गया गिलास पानी ना की हो रहा है
बदल आपस टकरा रहे हैं, जो कहते हैं बिजली गड़कती है की हो रहा है, बदल आपस टकरा रहे हैं, जो बदलों पानी समाउन की समर्था बिल्कुल खत्म हो चुकी है, फिर की होंगे पानी बूंदा के रूप या किसी होर रूप नीचे गिरना शुरू हो जाता, जिन्होंने की आखते हैं पानी का बूंदा के रूप नीचे गिरने तो अभी की आखते हैं वर्खा होनी, जिद बदल जो पानी समाउन की समर्था खत्म हो जाती है, उस तो बाद बदलों के पानी का धरती के उत्ते दोबारा आना की होता वर्खा, जे वर्खा कह जो पानी उपरों नीचे आ रहा जिस तरह का वातावरण के तापमान होएगा उस तरह की वर्खा अपना रूप ले लेगी, जे तापमान बहुत ठंडा होएगा तो की बन सकते उन्होंने दे गड़े देखने पैदे, गड़े पैदे होंगे कि होंगे ने गड़िया का रूप धारण कर लेंगे, जे तापमान बिल्कुल नॉर्मल होएगा तो वर्खा के रूप में नीचे गिरना शुरू हो जाएगी। हुण की होया पानी जो नीचे भाप बन के उपर गया से, आपको पहले गल की सी पानी दे तरल फॉर्म की, पानी भाप बन के उपर गया से जिन्हों असी की बोलिया वाष्पीकरण, हमने पढ़िया से असी वाष्पीकरण, जो वाष्पीकृत पानी उपर गया और उपर जाके की बनाए दसो बच्चे, वेरी गुड, जिन्हों असी की बोलिया संगणित प्रक्रिया, जो संगठन प्रक्रिया से हमने देखा जो बदलों के पानी समाउन की समर्था खत्म हो गई, फिर वो की किया वर्खा के रूप के पानी नीचे गिरना शुरू हो गया, जोड़ा वर्खा का पानी है द्वारा कितने जाता, फिर जो वर्खा हो गई है तुम हर रोज देखते हो वर्खा का पानी कितने जाता, वेरी गुड, चाहे वह तुहाडे घर के उपर वर्खा हो रही है कितने हो रही है, वर्खा का पानी हौली हौली नदियां नालियां थाई हों कि पहुंच जाता दोबारा समुद्र ज नदिया के दोबारा कितने पहुंच गया अपने, जिस तरह से समुद्र तो वे सोर्स तो शुरू किया सोमे तो हौली हौली दोबारा पानी कितने पहुंच गया पुरानी जगह के उत्ते, है पानी का भाप बनना, भाप बन के आसमान च जाना उत्थे बदलों का बना, बदलों तो बाद वर्खा का होना, वर्खा तो बाद वर्खा के पानी का दोबारा धरती से आना की शुरू हो गया बच्चे, जल चक्र, वेरी गुड, यही साडा अज्ज दा टॉपिक सी पानी दे अलग अलग रूपां दे विच बदलाव होना, पानी तो भाप बनना, भाप तो बदलों का बनना, बदलों की समाउन की समर्था खत्म होने तो वर्खा के रूप में धरती से आना, धरती से आए हुए पानी के वर्खा के पानी का अलग अलग स्रोतों द्वारा दोबारा पानी के वड्डे सोमे में शामिल हो जाना, ये जिहड़ी प्रक्रिया लगातार चलती रहती है जिन्होंने बच्चे असीं की आखते हैं जल चक्कर। इस जल चक्कर की प्रक्रिया के चार मुख पड़ा आते हैं, पहला पानी जो तरल फॉर्म के फिर वह भाप बन के उपर उठता जिन्होंने की आखते हैं वाष्पीकरण, जोड़ा समुद्र समुद्रों को हों पानी के किसी भी सोमे तो या दरख्तों को भी उन्होंने पत्तियां थ्रू पानी उपर जाता जिन्होंने की आखते हैं वाष्पीकरण, वाष्पीकरण तो बाद आसमान के घट तापमान होने करके उत्थे मौजूद मिट्टी के धूड़कणों में मिलकर यह वाष्पीकृत पानी की बना बदल बना जिन्हों की आखते हैं संगणन प्रक्रिया, जो बदलों के पानी समाउन की समर्था खत्म हो जाती है हौली हौली वह पानी बूंदा के रूप में धरती के द्वारा गिरना शुरू हो जाता उन्होंने असं की आखते हैं वर्खा, वर्खा का पानी द्वारा तो वक् वक् स्रोतों का होंगे हो वे स्रोतों तक पहुँच जाता, एक इनू सारी प्रोसेस में अभी की आखते हैं बच्चे जल चक्र, कोई समझ ना आया हो कोई आइडिया हम आपको पूछिए प्रश्न पूछिए, पढ़ाने तो बाद प्रश्न पूछना जरूरी होंगे ना, पूछिए एक सौखा जहा क्वेश्चन सब तो पहला अब पढ़िया सी धरती उत्ते पानी भी है जल भाग भी है थल भाग भी है, धरती के किन्ने प्रतिशत हिस्से के उत्ते पानी है, खड़ा हो बच्चे एक सिंगल चल सेगा लिखो ब्लैक बोर्ड
फल के ना पागे तू दसेगा कहत्तर प्रतिशत वेरी गुड बैठो कहत्तर प्रतिशत उससे देते की है पानी थल के ना पागे एक ही हो गया जल भाग थल भाग पूरा 100% होंगे वेरी गुड 29% पानी बहुत ज्यादा पानी कितना 70% हिस्से के उत्ते पानी है इस करके धरती ग्रह को दूजा ग्रह की कहा जाता दूसरे ग्रह का नाम की है एक तो धरती कहा जाता ग्रह धरती ग्रह दूसरा पानी बहुत ज्यादा होने करके एक नाम हो पाया है कि नाम हो जल ग्रह या पानी ग्रह वेरी गुड बच्चे पानी का भाप बन के उपर उठना उस प्रक्रिया में अभी आखते हैं पानी का समुद्रा के भाप बन के उपर उठना की कहता है बाष्पीकरण बाष्पीकरण कृत होया है पानी जो उपर जाके पदर बना है जट्ठा हो जाता है जो धूड़ मिट्टी कणा उस प्रक्रिया में की आखते हैं वेरी गुड संगणन प्रक्रिया संगणन प्रक्रिया तो बाद जो बदलों की पानी समाण की समर्था खत्म हो जाती है टकरा के नीचे गिरता है पानी उस प्रक्रिया में की आखते हैं वर्खा का होना वेरी गुड हम सारे बहुत वधिया याद हो गया वेरी गुड सर टेबल की लेंथ सिल्वर चॉपर सिल्वर चॉपर